what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. It was hard to get together, like, you know, when it's like almost 30 people in a group. So all thanks to the people who are right out here supporting and having a good time. Also my birthday in a day. So they celebrated. You know. All thanks to Mr. Mahesh Thakur. जिस तरह धर्मशाला पहुंचे हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे? काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके। हमारी टीम का कैंप 5-6 डेज़ हो गए हैं। हम यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे थे धर्मशाला स्टेडियम में। तो कल कैंप ऑफ हो रहा है दिवाली के ब्रेक के लिए, सारे घर जा रहे हैं। तो एक छोटी सी गेट टुगेदर हमने यहाँ ग्रैंड एम्पायर होटल में की थी। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छी लोकेशन भी है ये, तो काफ़ी मज़ा कर रहे हैं सारी टीम। साथ में सर, अगर भारत क्रिकेट टीम की बात करें तो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन जो है वर्ल्ड कप के दौरान रहा है और आगे भी रहेगा, क्या कुछ कहना चाहिए इसके लिए? जी बिल्कुल, काफ़ी अच्छा खेल रही है इंडियन टीम और मोमेंटम बहुत अच्छा चल रहा है। सारे डिपार्टमेंट्स में सारे प्लेयर परफॉर्म कर रहे हैं। आप बैटिंग देख लीजिए, फील्डिंग देख लीजिए और बॉलिंग देख लीजिए, तो काफ़ी अच्छा साइन है इंडियन टीम के लिए, क्योंकि सारे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और होपफुली इस बार ही वर्ल्ड कप अपना रहेगा। साथ ही अगर मोहम्मद शमी की बात की जाए तो उनको लेकर लगातार ये कहा जा रहा है कि अगर पहले से ही वर्ल्ड कप में उनको खिलाया जाता तो अभी जो विकेट्स जिस तरह से वो ले रहे हैं तो काफ़ी बड़ा आंकड़ा जो था हो चुका होता और एक हम रिकॉर्ड जो है भारत के नाम बन जाता। जी बिल्कुल, हम सबको पता है कि वो काफ़ी बहुत अच्छे गेंदबाज हैं और विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं। और जब भी मतलब उनका जिक्र होता है तो मतलब इकोनॉमिकली नहीं पर विकेट टेकिंग एबिलिटी उनमें मतलब सबसे ज़्यादा है पूरी इंडियन टीम में। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है कि वो फॉर्म में हैं और इंडियन टीम के लिए परफॉर्म कर रहे हैं और उम्मीद करेंगे कि आने वाले मैचेस में भी वो ऐसे ही प्रदर्शन करते रहें और कप इंडिया के पास आए। इस वर्ल्ड कप की बात करें तो हार्दिक पांड्या कहीं ना कहीं चोटिल हो गए हैं, तो उनका सही ऑप्शन क्या लगता है? किस प्लेयर को रखना चाहिए? क्योंकि प्रसिद्ध कृष्णा जो है उनके रूप में रखे हैं उनको, तो क्या लगता है कौन से प्लेयर को रखना चाहिए ताकि ऑलराउंडर की भूमिका जो है अहम निभा सकें? जी अभी तक तो जो कम्बिनेशन इंडियन टीम खिला रही है अभी तक तो अच्छा ही चल रहा है, तो मेरे को नहीं लगता कि कोई चेंज की ज़रूरत है। तो हार्दिक एक बहुत मतलब इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है इंडियन टीम में, पर अभी वो इंजर्ड है तो उसकी जगह मोहम्मद शामी जो आए हैं और वो परफॉर्म जिस तरह से कर रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता अभी कोई चेंज की ज़रूरत है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इसी कम्बिनेशन के साथ इंडियन टीम आगे खेले और हम अच्छा करें प्रदर्शन। साथ ही कहते हैं कि लगातार पिछले बार जब वर्ल्ड कप हुआ तब भी इंडिया काफ़ी अच्छा प्रदर्शन शुरुआती दौर पे कर रही थी और अंतिम जब मैच थे सेमीफाइनल या फाइनल उसमें डगमगा गई। इस बार क्या लगता है कि इस तरह का कुछ होगा या इंडिया वर्ल्ड कप जो है लेके जाएगी सभी मैचेस को जीत के? जी देखिए, जैसा मोमेंटम चल रहा है मैं उम्मीद करता हूँ कि इंडियन टीम कप ज़रूर उठाएगी। और इंडिया में एक तो वर्ल्ड कप हो रहा है, सारे प्लेयर्स को भली-भांति पता है कि कौन से ग्राउंड में कैसी सिचुएशन होती है, कैसी विकेट होती है। अपने ग्राउंड्स का सबको ज़्यादा नॉलेज होता ही है, तो होम क्राउड के सामने और होम ग्राउंड में इंडियन टीम का प्रदर्शन जो है आप देख रहे हैं दिन बर दिन हर मैच पर मैच अच्छा होता ही जा रहा है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आने वाले नॉकआउट मैचेस भी होंगे उसमें भी इंडियन टीम ऐसी सेम मोमेंटम के साथ जाएगी और ऐसी परफॉर्म करेगी और कप ज़रूर इंडियन टीम के पास आएगा। जी सर, मेरा लास्ट सवाल है, इंडिया टीम में सेमीफाइनल मैच जो है वो किस टीम के साथ देखना जो है पसंद करेंगी? कौन कौन सी टीम जो है इंडिया के साथ जो है कंपटीशन में सेमीफाइनल्स में खेले? जी देखिए, अभी न्यूजीलैंड भी आ सकती है, पाकिस्तान भी आ सकती है, कोई भी टीम आ सकती है, पर अगर पाकिस्तान के साथ होगा सेमीफाइनल तो ज़्यादा मज़ा आएगा देखने में। तो उम्मीद करता हूँ कि इंडिया पाकिस्तान का सेमीफाइनल होगा तो ज़्यादा मज़ा आएगा देखने में। सर एक छोटा सा क्वेश्चन है कि हिमाचल की टीम को किस परिप्रेक्ष्य में आप देखते हैं? मतलब क्या लगता है कि हिमाचल में खिलाड़ी किस लेवल तक हमारे यहाँ पर और निकल पाए? जी देखिए, हिमाचल टीम जो है पिछले 4-5 सालों से जो मैं देख रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है हिमाचल टीम में। जो हमारे यंग लड़के हैं वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। आप देखेंगे लास्ट 2-3 साल में हमने एक कप भी जीता है, विजय हज़ारे ट्रॉफी हमने जीती थी और एक सैयद मुश्ताक अली टूर्नामेंट का फाइनल हमने खेला था। तो हिमाचल टीम जो है दिन बर दिन परफॉर्मेंस हिमाचल टीम की ऊपर जा रही है और लड़के जो हैं वो परफॉर्म कर रहे हैं। अपने जो जूनियर लेवल क्रिकेट से आ रहे हैं या सीनियर टीम में जो भी लड़के नीचे से आ रहे हैं वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और यही एक
मतलब बहुत अच्छी बात है जो हमारे को इतनी फैसिलिटीज़ मिली हैं। HPCA ने जो इतनी फैसिलिटीज़ दी हैं हमारे को, अनुराग सर ने, जो अरुण धूमल सर ने, जो हमारे को इतने सालों से उनकी मेहनत है, जो पिछले 20-25 सालों में उनका जो मेहनत है वो अब रंग ला रही है, और जो फैसिलिटीज़ आजकल के प्लेयरों को मिल रही है उसी की वजह से टीम की परफॉर्मेंस भी ऊपर जा रही है। तो मैं उम्मीद करूँगा, मेरे को लगता है कि आने वाले 2-3 सालों में और हिमाचल की टीम बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी, और सारे कप्स जैसे टेस्ट मैचेस होते हैं, रणजी ट्रॉफी होती है हमारी, विजयदारी होती है, सैयद मुश्ताक अली होती है, हमारे पास हर कप होगा। सर एक बात करें, इस वर्ल्ड कप के दौरान पहली बार ऐसा हुआ है कि टाइम आउट के दौरान जो था एंजल मैथ्यूज़ को आउट करार दे दिया गया अपील के दौरान। किस तरह से इसको देखते हैं? काफ़ी बवाल जो है इस पूरे उसको देख के लगे थे। जी देखिए, ये डिपेंड करता है दूसरी टीम के कैप्टन के ऊपर कि वो कैसे इस चीज़ को लेता है, पर मुझे नहीं लगता एंजल मैथ्यूज़ की कोई ज़्यादा गलती थी उसमें, वो टाइम पर पहुंच गए थे। पर रूल्स के अकॉर्डिंग जो अंपायर ने डिसीजन लिया वो एट दैट टाइम, और जो मोमेंट में उन्होंने डिसीजन लिया वो रूल्स के मुताबिक था। तो दूसरे कैप्टन के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कैसे सोचते हैं, कैसे गेम को देखते हैं। तो क्रिकेट में सब चीज़ें होती रहती हैं, तो कोई टेंशन लास्ट नहीं। क्वेश्चन है, अगर बात करें वर्ल्ड कप की और इंडिया टीम की, तो क्या लगता है किसका प्रदर्शन पहले के मुकाबले अब सबसे बेहतर आपको इस पूरे वर्ल्ड कप के दौरान देखने को मिल रहा है? बॉलिंग पिच की बात करें या बैटिंग पिच की बात करें? जी देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया कि हर डिपार्टमेंट में टीम इंडिया बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो हमको विकेट से या पिच से लेके हमको कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा है। चाहे वो टर्निंग ट्रैक है तो हमारे कुलदीप यादव और रविंद्र जडेजा अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, विकेट्स ले रहे हैं। अगर वो सीमिंग ट्रैक है तो बुमराह, मोहम्मद शामी और सिराज काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। और जहाँ पे बात आती है कि जहाँ पे रन स्कोरिंग मैच होता है, वहाँ पे आप देख रहे हैं कि सारे बैट्समैन ही हमारे लगातार अच्छी फॉर्म में हैं, और ऐसा नहीं है कि हर मैच में एक ही बैट्समैन चल रहा है, सारे बैट्समैन कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो ये बहुत एक अच्छा साइन है, और मेरे को लगता है कि इंडियन टीम अभी पूरी तरह से प्रिपेयर है कि किसी भी ग्राउंड में किसी भी विकेट पे अगर मैच होगा तो हमारी टीम जो है अपना बेस्ट परफॉर्म करेगी।